पूरा गड्ढे था कोई रुकेगा ठीक ना कर ठीक हाँ वो जाके क्या थोड़ा कांड होता जो कुत्ता पिल्ला गिरा के पास मगार आर्मी बहान का गड्ढे वो कुत्ता ही तैनू क्यों मालूम होता कुत्ते की बोली होती है होर लड़ियां बना पूंगा चलो तेरा काम है नुकसान करना साढ़े मुकद्दर हो तो सानू तेरी बच्चियां की रंग लग गई तेरी बच्ची जो अपना सोआ करना रोटी का गिरदा होटल तू पूरा गड्ढिया पे हिलवाने खरतूज तरंग लगियां पई लम्बे फरूक को घुसंदे हो खंडी नहीं था रात में हिलवाना क्या था मेरा सिर रखा प्योर देख के बलिए की जोड़ पड़ने हमें बंदे बंदे का नुकसान कर ठीक है मंडिया सारी चीज ला गया व्यापारिया के नहीं सकते गिदड़ की बहन की क्यों ठीक है सोना के साडा काम में दिखा करना साडा काम में नुकसान करना जाकिरा एडी चले कौम तो कोई न हो भोए तो लात मारी जी तू निकल आई हट के उदा ही वाड़ के फिर वेचा या पे छड़ लगा पिया यार वेचा माजो की ढेला ने बंदा तो आदवा निकलता तेरे चाचे जी तो तारू छोटी जे मालूम होदी खोड़ वेच तक वाडी बहन दा मोटर वे तेरी गिरडी नु मेरे कुत्ते डाला ते नाक से पूछो देखिया दिया मैं तो पर्देदार अगी देना ते कुत्ते दा केड़ा फर्क होंदा किने ना दा फर्क दुए हिसाब नाल कुत्ता ते तुसा मलवेर फुफे Bye.
पाद पिंडू दिखी लगा वही मैं दिगर रहा थी पे तो क्या देखो मैं बड्डो मैं बड़ा ना हुआ था खलो सरे निकिया नु सजा मगे सांगे ने पीड़ो हाँ समझा जड़िया धीरे तू करू तो शायद कोई बात है किजिया निका लाइन का ध्यान करो तेरी मंजला पितियां मोगियां तेरी घर वाली कुकड़ी नु ये शाखा जेड़ी अच्छी चढ़दी है खा पहले फरूक का खा ले वो कहीं में बोली तो मूत्रा पुराना टोड़ा ना पुराना पाली मूर्ति रुआए